अस्सलामुअलैकुम गाइस, क्या हाल चाल है? ठीक है, उम्मीद है सब ठीक होगा। तो वेलकम हो गया हमारे नए ब्लॉग में। आज हम असलम की वर्कशॉप पे चल रहे हैं। हम वहाँ पे चलेंगे, एग्जॉस्ट चेंज करवाना है। मैंने बाइक को लगवाया हुआ है टॉसिक का, क्योंकि मेरी बाइक ऑलरेडी डायनो ट्यून है, प्रोग्रामिंग इंस्टॉल है, फुल सिस्टम लगा हुआ है। तो मैंने उतार के जो है उसको एक्रापाविक उतारा था। वो एक्रापाविक उतार के मैंने टॉसिक लगवाया था। फुल टॉसिक जो है एग्जॉस्ट लगवाया था, 3 पाइप वाला। उसका लाउड ही बहुत ही ज़्यादा लाउड है, साउंड बहुत ही ज़्यादा लाउड है। जो कि यहाँ पे जो है नाइट में मैं बहुत ज़्यादा लेट आता हूँ, गाहलिया में इधर उधर घूमते फिरते रहते हैं, बहुत ज़्यादा लेट आता हूँ। जिसकी वजह से रात को लोग सोए होते हैं, यहाँ के लोग लेट सोते हैं, लेकिन मैं उनसे भी लेट आता हूँ। उसकी वजह से उनकी नींद ख़राब होती है, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। मुझे किसी ने नहीं बोला अभी तक, लेकिन मैंने फील किया ऑफिस में, क्योंकि जब मैं जाता हूँ रोड से गुजरता हूँ तो ऑफिस के ऑपोजिट साइड पे रोड से गुजरता हूँ तो ऑफिस में आवाज़ आती है। तो ऑफिस के बंदों ने भी मुझे बोला है, ऑफिस के जो हमारे जो बिल्डिंग में है और बंदे हैं, उन्होंने भी बोला इसका साउंड का कुछ करो, बहुत ज़्यादा लाउड है। तो मैंने फिर सोचा क्यों ना एक्रोपॉविक ही दोबारा इंस्टॉल कर लिया जाए, पड़ा तो हुआ है सिस्टम सारा। तो आज हम चलेंगे असलम की वर्कशॉप पे, एग्जॉस्ट चेंज करवाएंगे वहाँ से, लीवर है वो चेंज करवाएंगे। बाकी देखते हैं, अगर छोटा मोटा काम कोई हुआ, हमारे पास टाइम बचा या असलम के पास टाइम हुआ, क्योंकि असलम के पास बहुत ज़्यादा रश होता है। असलम की वर्कशॉप वन ऑफ द मोस्ट फेमस वर्कशॉप इन रियाद। इतना ज़्यादा रश है कि आप चले जाएं शाम को 5 बजे और साथ आप अपना डिनर लेके जाएं, क्योंकि आपको 12 तो वहाँ पे पक्के हैं, उससे पहले वो आपको आने नहीं देगा। इतना रश होता है, बहुत ज़्यादा रश होता है। हमें चलना चाहिए, वहाँ चलते हैं, मुलाकात होती है। मैं देखता हूँ उधर जाके, अगर मैं साउंड बना सका तो। अगर असलम का कफील वहाँ पे नहीं हुआ तो हम वीडियो बनाएंगे साउंड की, अगर हुआ तो फिर हम ऐसे ही रिमूव करेंगे, क्योंकि बाइक का लोड ज़्यादा है। स्पीकर भी मैं जब इंस्टॉल कर रहा था तभी मुझे असलम ने बोला था कि नहीं करो, इसका गरामा है, यहाँ पे जुर्माना है, जब बहुत ज़्यादा लाउड स्पीकर जो है साउंड, तो उसके ऊपर गरामा है। गरामा भी 400 500 का नहीं, 2000 का, 1000 का, 2000 का, 3000 रियाल का गरामा है, जो कि पाकिस्तानी 1.5 2 लाख रुपया बनता है। और पॉसिबल है वो बाइक भी बंद कर दें, आपको तो छोड़ दें जुर्माना करके, लेकिन बाइक भी बंद कर देते हैं। यहाँ पे रियायत नहीं है, कोई चक्कर नहीं है कि आप किसी का फ़ोन करें, ये करें वो करें, बंद तो बंद, खलास। लेट्स गो बॉयज, रेडी। तो करते हैं हम बाइक स्टार्ट, आपको दिखाते हैं इसका साउंड। उधर जाके वीडियो बना के आपको इसका साउंड चेक करवाएंगे, ताकि आपको आइडिया हो कि मैं क्यों चेंज करवा रहा हूँ। ओके लेट्स गो। तो ये करते हैं हम स्टार्ट। हम पहुँच चुके हैं जिम। आज व्लॉग के चक्कर में मैं अपना लॉक लाना भूल गया हूँ। तो हमारी जिम फिनिश हो गई है, उसके बाद हमने स्टार्ट कर लिया बाइक। असलम की वर्कशॉप पे हम आ गए हैं, असलम की वर्कशॉप पे। वो हमारा जिक्सर खड़ा है, ये دقيقة يا وليد دقيقة. لون الزرقاء دي مشكلة. ها؟ يعني خلي كده. ايوه حبايبي اسلم. ها؟
और ये है वर्कशॉप के ये है जी असलम की वर्कशॉप। ये बाइक्स जिनका काम हुआ है या काम होने के लिए है, जो बहुत देर से नहीं आए, तो ये वो बाइक्स खड़ी हैं। ये एक्सीडेंट है तो मे भी आज ही कहीं लगा है, अच्छा खासा एक्सीडेंट हुआ है। तो ऊसा खड़ा हुआ है K8 लॉस ऑफ बाइक। ये है जी असलम, ये है जी हमारा एग्जॉस्ट जो हमने उतारना है। है जी अभी इसको रिमूव करेंगे जी। बाइक हमने दिलवा लिया है और एग्जॉस्ट चेंज हो चुका है। तो अभी इसका आपको साउंड सुनाएंगे। बस वो पहले वाले का आपको साउंड नहीं सुना सके क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा उस टाइम रश था, तो उसका साउंड बहुत ज़्यादा है। तो जो है ना लोग परेशान होते हैं। वो असलम बाइक का कफील इधर है आज, तो इस वजह से ना हम आपको उसका साउंड नहीं सुनवा सकते। ऐड करूँगा मैं वीडियो में, दूसरा बाइक पे जो लगा हुआ था ना पहले वाली बाइक पे, उसमें वीडियो थी वो मैं आपको सेंड करूँगा।